तो दोस्तों यहाँ पे देख ही सकते हो आप लोग ट्रैक्टर का क्या हालत है। महिंद्रा जुबा 585 4WD ट्रैक्टर। आगे का चक्का जो मोटा वाला है, बड़ा वाला है, और पीछे का चक्का 14/28 वही। तो ये ड्राइवर समझा था कि यहाँ से भी निकल जाएगा क्योंकि टायर बड़ा है, लेकिन दम इतना ही है ये नहीं जानता ड्राइवर। तो दम जो आगे का गाड़ी में था वही दम यहाँ पे भी है। तो यहाँ पे फंस चुका है बुरी तरीके से। और जो ट्रॉली का चक्का है वो डायने का और बहुत ज़्यादा अंदर दलदल के अंदर घुस चुका है, और ट्रैक्टर भी घुस चुका है। बहुत देर कोशिश करने के बाद भी नहीं उठा। तो चलिए अभी इसको पहले तो ट्रॉली को खाली करना पड़ेगा, उसके बाद उठाने की कोशिश करेंगे आगे पीछे करके किसी भी तरह, यानी नहीं हुआ तो ट्रॉली से खींचना पड़ेगा। तो चलिए देखते नया टेक्निक के बारे में। ट्रॉली खाली हो रहा है, आप लोग देख सकते हो। आप लोगों का भी काम आएगा ये टेक्निक। तो चलिए इसको पहले खाली कर देते हैं, उसके बाद ट्रॉली को उठाएंगे। क्या